और दोस्तों हमारा नया ब्लॉग पहला ब्लॉग है और मेरा ड्रीम बाइक सामने में खड़ा है, तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो लेट्स बिगिन। यहाँ पे जस्ट हम यहाँ लास्ट मोड़ पहुँच गए हैं घाटी के। अब इसके बाद गड्डी भागेगा ऑन द रोड आना है। मेरी धन्नू अब पानी पिएगी क्या? अब करेंगे हम बिरयानी पार्टी, तो देखते रहिए आगे की ओर। मुंह में पानी आया। ना हल्का सा ये रोला रोला, ये बाबू का चोला, ये हम दोनों मस्ती करे थोड़ा थोड़ा। हम बड़ी दुविधा में फंस गए। यहाँ पे है गुरुआ और गाय और साथ में चाय पीते हम बैठे और कह रहे हैं वाह वाह अयो। हम दोस्तों बड़ी दुविधा में फंस गए। यहाँ गाय गरुआ और बैला भी है साथ में, देख सकते हैं यहाँ बहुत लेडी के। तो ट्राई मार के वो गाड़ी है निकल पाते। ये स्थिति सबसे गंभीर स्थिति है जिसमें ना आदमी कुछ कर सकता है, ना हिला या कुछ कर ही ना पाए। और रही बात इसकी, ये पूरा घर का गुस्सा यही निकाल रही है। हेलो गाइस, कुछ करना वरना तो है नहीं, तो चलो थोड़ा सा गांव ही घूम लेते हैं। खड़ा हो जाइए जल्दी जल्दी जल्दी। सामने में कार आया, उसके पीछे पीछे हम जाने की कोशिश। तो अब हम देखते हैं हमारा मिशन कंप्लीट होता है या कंप्लीट होता है। कार जिंदाबाद। कार वाला तो घुसा देना चाहिए। कार तो फट्टू निकला। स्क्रैच आ रही ना, स्क्रैच। ये देखिए, ये लगा दिया साइड का। और साला हम बेकार का। जो गंभीर स्थिति में फंसे हुए आदमी लोग, उन्हें क्या पता कि इन्हें सामने यमराज के दूत नजर आ रहे हों।
अरे इनके लिए अलग से हाईवे बनाओ यार। अब थोड़ा कम हो। काम का कांदा है वही। अबे आधा पहले ढान ली। हाँ तो डांस से भी गाड़ी उतरते, हम लिए शॉर्टकट, बैल गए उधर, हम लिए शॉर्टकट। भगवान जाने मंजिल कहाँ और रास्ता कहाँ। ये होता है बिना माँ के बेटे। ये है अपना टर्न ओवर, दिस इज राउंड ओवर। और यहाँ बहुत खूबसूरत टंकी। और चला रहा है बंटी। हर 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 भोला, बैठे मामाई ये करना कमाल। मेरा भाई बोले चार तुझको बताऊं मैं बेकार कार कार कार, अरे वो बेकार। अगली गैंग, सड़क जबानी, चाय में पानी, हाथ में जिंदगानी। देखी तो मालिक बाकी सारे कर्मचारी। रैप खैर कमाधारी है शाकाहारी। ये रैपर होके दिए लंबी गाली, कर्मा वाली यही जाली यही सारी यही आने वाली। न झूठ तू बोल पाएगा, ये देखा राले मोड़ा गाड़ी को तू दिलाएगा। कहीं भी रास्ता मिल जाए। यहाँ एक दोस्त कमाता रहता है कोकिला कोकिला कोकिला, वो कहाँ है देख। हम रास्ता भूल गए, यहीं एक राउंड खा के आ गए। तो अब हम घुसते हैं अंदर। चीज़ एकदम संभाल के घुसाइए, घुसने में और घुसाने में बहुत फर्क होता है। यहाँ के बच्चे हम बहुत जंगल में फंस चुके थे। एक्सचेंज हो सके, हम आ गए अपने। रोक दीजिए, अब हमारा टर्न आने वाला है। अब हम राइड करेंगे क्योंकि हम ठहरे हैवी ड्राइवर। क्या हैवी ड्राइवर, क्या हैवी ड्राइवर।